देखल है नेट पर खगड़िया मानसी नहीं देख लिए नोट डब्बा पलटल है चले छिया घर जाए थे तब देखे नोट डब्बा फेंक के नोट डब्बा पानी क्या मजा आएगा। पानी में रेत लेकिन बहुत जो रियल बात है। पानी पर पानी घुसाएगा साइकिल लेकर जाने का टाइम तो ठीक रहा ठीक है। हाँ। उधर से जब घूमे ना साइकिल बढ़वे ना करे साला चप्पल मेरा निकले पैर से अपने आप। मतलब नहर में अपना बस्ती में कहाँ तक पानी पहुँचा है? यहाँ शिव मंदिर है रविंद्र जाके शिव मंदिर शिव मंदिर तो हम भी सुने कौन शिव मंदिर है, यही समझ में आया। करता है गोड़ी जाता है। हाँ गोड़ी जो जाता है ईदगाह चौक जाता है बस्ती लेके। हाँ ओ हाँ शिव मंदिर देखे हनुमान शायद जो ये नया जो बन रहा है आगे थोड़ा नया जो भी बना नहीं है बन रहा है। हाँ वही ना। वहाँ तक पानी आ गया साला इतना पानी है दो मेरा पैंट वहीं भी भीगा। रोड ऐसे डूबल रहता जाने का टाइम में तो हमको ठीक लगा ठीक है पूरा लगता है जा रहे इसीलिए सब गाय अपना कौन इधर लेके आया सब सबका भाई इधरे रखना ही होगा। लेकिन नहर टूटेगा हमको लगता है इधरे पानी आएगा उधर नहीं जाएगा हम लोग के तब नहीं जाएगा नहर का पानी। सूरज ये नहर का पानी इधरे आएगा इधर नहीं आएगा उधर जाएगा नहीं रे उस साइड नहीं है बैठ नहीं टप पाएगा। अरे इधर आएगा तुम देखना ना इधर आएगा देख रहा है रोड देखो यहाँ रोड देखो आधा पानी उधर जाएगा था इधर आ जाएगा क्या यही देखो यहाँ से नहीं चढ़ जाएगा तुरंत से। हाँ तो ये सभी भागेगा जल्दी है ये सभी भागेगा जल्दी रुकने वाला नहीं है भागो जल्दी तुम लोग भी। दोनों साइड बराबर है दोनों साइड बराबर है। उधर रोड है थोड़ा पक्की है रे हमको अपना डर लग रहा है अपना पुल्ला नहीं टूट जाए यही वाला नया वाला नया थोड़ी ना है ये नया कहाँ है पहिए का बना पानी चल गया वो पुलवा में पानी आ गया शिवपुरी वाला रे शिवपुरी वाला पुल्ला नहीं टूट जाए। यहाँ देखता है ये सब साला ऊंचा है रे इस समय पानी आ गया। इस साइड तो नहीं टूटेगा वही साइड टूटेगा कहीं। उठाओ ओकरा और ये हमारा पुल्ला भी यहाँ टूट गया और महादेव चौकी और पानी भर रहा है। महादेव चौकी और पानी भरेगा तो मेरा घर तरफ भी पानी आने का चांस है। और ये देखिए बहुत बड़ा चांस बहुत बड़ा दिस इज फैक्ट के साले के सब फूल हो गया गट्ठा बाहर नहीं आता था आता था लेकिन उधर नहीं आता था हम लोग का घर तो नहीं आता गोरी चौगला था ये करता रहता लेकिन सब डूबता नदी में बनेबे किया घरे यहाँ नहर